एक स्कूल में मैडम पढ़ा रही थी तो बच्चों से पूछा, बताओ ताजमहल कहां पर स्थित है। तो सारे बच्चे बोले, मैडम आगरा में। मैडम बोली, गलत जवाब, ताजमहल गाजियाबाद में है। ये सुनते ही बच्चे कंफ्यूज हो गए और एक दूसरे की तरफ देखने लगे। फिर उन्होंने यही बात घर पर बताई तो सारे बच्चों के माँ बाप इकट्ठा होकर अगले दिन हेडमास्टर के ऑफिस पहुंचे और बोले, आपकी मैडम बच्चों को गलत पढ़ा रही हैं, ताजमहल को गाजियाबाद में बता रही हैं। फिर हेडमास्टर बोला, पहले तो सारे अपने अपने बच्चों की फीस जमा कराओ और दूसरा, आप 6 महीनों से भी बुलाने से नहीं आ रहे हो और जब तक फीस जमा नहीं होगी तब तक ताजमहल तो गाजियाबाद में ही रहेगा।